देखो सारा अच्छा बनाई हुई है। ये देखो लोग कितना एंजॉय करते हैं। ये यहाँ परिंदे जो है ना खुला छोड़े हुए हैं, ये उठते हैं, आप पकड़ भी सकते हो। वो देखिए इस तरह ये सारे खुले हैं। ये देखिए ये खुले उड़ रहे हैं। ये बंद है लेकिन ये इन्होंने इस तरह माहौल बनाया है कि बिल्कुल खुले हैं। ये देखिए वो देखिए जिधर मर्जी जाते हैं। ये देखो इनके लिए आबशार और ऊपर से पानी आ रहा है। वो देखो किस टाइम नजर आ रहा हो दूर से। ये कितने पुराने इनके घर बनाए हुए हैं। यहाँ देखो अंदर जाते हैं सारे बच्चे अपनी बारी बारी। देखो उनको फूड भी खिलाते हैं, पानी भी पिलाते हैं। ये देखो सब बच्चे अपने लेके जाते हैं। ये सामने जो ब्लू शर्ट वाली है ये देखें, ये इनके अंदर ये इनका हमला होता है। ये जो लड़की है इसके कंधे पे देखो ये खुद ही बैठ जाते हैं। क्योंकि हर वक्त आती होती है। देखो उनको कितना प्यार कर रही है, चूम भी रही है। देखिए कितना खूबसूरत। ये देखें कौन यहाँ से अंदर सारा वो वीडियो वगैरह एंजॉय करके वापस आ गए हैं। कितना खूबसूरत है, इसको हम एंजॉय करके आ गए हैं। तो अब हम जा रहे हैं नियाग्रा फॉल। ये देखें व्यूअर्स नियाग्रा फॉल बहुत साल पहले की बात है। तो हमने ना पोस्टर जब देखते थे तो उसको इतना ये खूबसूरत लगता होता था तो ये नहीं पता था कि ये कहाँ है। तब जब आके देखा ये कनाडा में तो नियाग्रा फॉल क्या कमाल है। और ये कनाडा की तरफ बिल्कुल सामने व्यू है। वो सामने दूसरी साइड पे आपको नज़र आ रहे होंगे। इसी फॉल के साथ ही उस तरफ लोग हैं, वो अमेरिका है, उनको साइड से व्यू मिलता है। हमें यहाँ कनाडा में सामने का व्यू है हमारा। ये देखो नियाग्रा फॉल। और ये जो ब्लू है ये फेरी बोट है। ये पानी में सारा विजिट कराती है ना। तो ये इनके जो अपर है ऊपर ब्लू वाले तो ये हैं अमेरिका के। तो रेड वाले जो है ना वो हमारे हैं कनाडा के। ये जो ब्रिज है ना वो क्या अमेरिका और ये कनाडा। अब आराम से इस ब्रिज के ज़रिए अब बाय रोड अपनी गाड़ी पे अमेरिका भी फिर के आ गया। ये देखें ये जो रेड वाली फेरी बोट से ये कनाडा के निशान है। उनके ये जो ऊपर पहने हुए हैं ना पानी में जाते हैं फॉल के नीचे अंदर से लेके जाते हैं उनको। ये एक तरफ ये है फॉल और दूसरा इसका वो देखे सामने दो तरफ से गिरती है। बहुत खूब करीब जाके दिखाओ। ये देखिए साइड से बिल्कुल हमारे सामने से अमेरिका वाले लोगों को साइड से और ये बिल्कुल हमारे सामने दूसरी इधर ये हमारे ये देखिए ये वाले ये हमारे ये अब इनको लेके जा रहे हैं। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मुझे अपनी दुआओं में याद रखा करें। मुझे बहुत अच्छा लगता है, मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। अल्लाह हाफिज़।